राजाघडा मोडीन साठी swanand news ला सबस्क्राइब करा आणि बेल आयकॉन वर क्लिक करा. उलाहस नगर कॅम्प 5 मधील जय जनता कॉलनी येथे असलेल्या एका जीन्स शिलाई कारखान्यात भीषण आग लागल्याची घटना घडली होती. घटनास्थळी तात्काळ पोहोचलेल्या उलाहस नगर महापालिकेच्या अग्निशमन दलाने अथक प्रयत्नांनंतर आगीवर नियंत्रण मिळवलं. सुदैवाने आगित कोणतीही जीवितहानी झालेली नाही. पर कारखान्यातील संपूर्ण सामान जळून खाक झाले. आग विजवल्यानंतर हे दृश्य आहे जिथे स्पष्ट की संपूर्ण जळून राख यावरून अंदाज लावता येतो की आग किती भीषण होती या घटनेत सुमारे एक कोटी रुपयांचं नुकसान झाल्याची माहिती कारखाना मालक रोहित जयस्वार यांनी दिली आहे तसेच ही आग शॉर्ट सर्किट मुळे लागली असावी असा अंदाज व्यक्त करण्यात आलाय मेरा नाम रोहित है मेरा फैक्ट्री है कॉलोनी में मे करीब रात यहाँ पे शायद शॉर्ट सर्टिफिकेट से हुआ है ये आग लगा हुआ है तो ये अभी तो ये जो करीब वन सी आर के आसपास ये पूरा जल के खाक हो गया है यहाँ पे और मशीने प्रशासन या कुछ प्रशासन ये अगर बच सकता था अगर ये सामने रोड जो है अगर ये बन गया होता तो फायर ब्रिगेड को आने में आसानी होती है और ये सारे रोल जो देख रहे हैं आप यहाँ पे जले हुए ये सारा निकल गया होता बाहर तो यही रोड की वजह से भी परेशानी हुआ है जो गटर का जो काम चल रहा है उसके तो वजह आप से। आप इसको लेकर प्रशासन से क्या मांग करते हैं प्रशासन से यही मांग करते हैं कि अभी इतना हम टैक्स पे करते हैं कुछ सुविधा उनको देना चाहिए ये सब ताकि इन फ्यूचर ना हो किसी और के साथ ना हो कारखान्यातील एका कामगाराने सांगितलं की रोजच्या प्रमाणे ते रात्री साडे दहा वाजता कारखाना बंद करून गेले होते आणि सुमारे अकरा वाजता कारखान्याला आग लागल्याची माहिती मिळाली या आगीत संपूर्ण कारखाना जळून गेला जिथे एक डझनहून अधिक कामगार काम करत होते आता सर्व काही भस्मसात झालाय नमस्ते हम लोग यहाँ काम करते रात को साढ़े दस बजे तक हम लोग बंद करके चले गए जैसे रूम पे गए दस पंद्रह मिनट के बाद मुझे सूचना मिली है कि कारखाने में आग लग गई कारखाने में आग लगी तो हम लोग सब भाग जोड़ के आए आने के बाद देखा हमारा जो तो सामने जो गाले का गा, सामने जो खड्डा है जो मुंशी ने जो जो नाला बना है जो खड्डा उसको बराबर काम नहीं किया जिसकी वजह से फाइकेडेड वाले ने उनको आने में लेट हो गए अगर वो अगर रास्ता सही होते तो हमारा दस सेट का भी इतना नुकसान नहीं होते तो उनको भी थोड़ा प्रॉफिट हो जाता जो जिसकी वजह से लेट हो गए गाड़ी आने में अभी आपका पूरा गाला जल गया हाँ पूरी गाला हमारी जल गई पूरी हम लोग जो दस परिवार बारह परिवार यहाँ काम करते उनकी रोजी रोटी भी चले गए जिसके वजह से अभी हम हम कह आम रहे हमारा सेठ को कुछ सुविधा दीजिए जो हमको अभी रोजी रोटी मिले सरकार से मुझे मांग कर रहा हूँ अंदाजा कितना माल पड़ा लगभग अंदाजा हमारा नब्बे के आसपास रोल जल गए लगभग एक करोड़ के ऊपर का नुकसान हो गया हमारा का बारह परिवार का रोजगार हाथ से गए इसके लिए सरकार से हम मांग करते हमारा हमारा को भी करे, परिवार भी सहायता परिवार परिवार चले इसी इसी सारा में परिवार चलते थे। क्या चीज़ बनता। जीन्स का कपड़े बनते थे डेनम के पैंट बनते लेडीज जेन्ट दोनों बनते थे कारखाना मालका ने की तर बांधकाम सुरू आहे

गहरी नींद में सोई हुई है यहाँ का कारपोरेटर कभी देखने नहीं आता है डेढ़ महीना पहले भी एक भयंकर घटना हुई थी एक आदमी नाले में गिर के मर गया था फिर कल एक से डेढ़ महीना पहले अभी क्या घटना हुई अभी कल रात को इधर भयंकर आग लगा रहा पूरा कारखाना जल के खाक हो गया अब वो बेचारा बंदा जिसका गला खुद का है उसका माल खुद का है वो तो बेचारा चलते चलते रोड पे आ गया ना तो हमारा प्रशासन से यही मांग है कि आप जल्द से जल्द ये रास्ते को दुरुस्त कीजिए और नींद से जागिए और हमारी प्रॉब्लम समझिए यहाँ पे वजनदार रोल आते हैं पूरा कारखाना एरिया है इंडस्ट्रियल एरिया है पूरा वहां पे कोई कारपोरेशन की तरफ से फैसिलिटी नहीं है सिर्फ सब अपनी अपनी जेबें भरने को तैयार है रेडी है आपका मतलब तकलीफ क्या हुई तकलीफ यही है ना सर पूरा रोड खोद के रखा है तीन महीने से आज रात को देखिए आग लगा था फायर ब्रिगेड नहीं यहाँ पे आया इधर फायर ब्रिगेड उधर बाहर खड़ा था तब तक पूरा माल जल के खाक हो गया अगर यही टाइम पे फायर ब्रिगेड अंदर आता था तो शायद बंदे का अगला कम से कम पचास टका बचता था माल सर ये पूरा इंडस्ट्री ले रहा है यहाँ पे कम से कम वो कारखाने हैं आठ आठ फुट का खद्ला खोद के रखा है तीन महीने से उसके ऊपर आने जाने के लिए सिर्फ एक छोटा लकड़ी का पल्ली दिया हुआ है उस उसमें कैसे वजन आएगा वजनदार रोल आएंगे माल जाएगा आएगा कैसे आएगा हमारे पास कम से कम पचीस कारीगर है हम उसकी जान खतरे में है उसका जवाबदारी कौन लेगा कौन उल्लासनगर का प्रशासन जब है आप हमारी खबर ये कार्पोरेशन तक पहुंचाते हैं तो मेहरबानी होगी जर जा तर कदाचित आग लवकर आटोक्यात आणता आली असती ब्युरो रिपोर्ट स्वानंद मीडिया उल्हासनगर ताजा घडामोडींसाठी स्वानंद न्यूज ला सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन वर क्लिक करा